एक घने जंगल में, जहाँ पेड़ों की घनी छाया थी और नदियां साफ पानी से भरी हुई थीं, वहां एक चालाक लोमड़ी रहती थी। लोमड़ी बहुत ही समझदार और चालाक थी। उसके पास हर समस्या का हल होता था। एक दिन जंगल में एक मूर्ख भेड़िया आ गया। भेड़िया बहुत ही भोला और आलसी था। उसे काम करने से ज्यादा आराम करना पसंद था। लोमड़ी मन ही मन सोचते हुए, अरे ये भेड़िया कितना मूर्ख है, इसे तो मैं आसानी से अपने फंदे में फंसा सकती हूँ। लोमड़ी ने भेड़िए को अपने जाल में फंसाने की योजना बनाई। एक दिन वह भेड़िए के पास गई और बोली, अरे भेड़िए भाई, तुम इतने ताकतवर हो, फिर भी तुम्हें कोई सम्मान नहीं देता। क्यों ना तुम जंगल का राजा बन जाओ। भेड़िया आश्चर्य से, राजा? पर मैं तो कुछ करता भी नहीं, मुझे तो बस आराम करना पसंद है। लोमड़ी चालाकी से मुस्कुराते हुए, तुम्हें कुछ करने की जरूरत नहीं, बस मेरी बात मानो और सब कुछ तुम्हारे हाथ में होगा। भेड़िया लोमड़ी की बातों में आ गया। लोमड़ी ने उसे बताया कि अगर वह जंगल के बीचों बीच एक बड़ा सा पत्थर रख देगा और उस पर बैठ जाएगा तो सारे जानवर उसे राजा मान लेंगे। ये तो बहुत आसान है, मैं ये कर सकता हूँ। भेड़िया ने वैसा ही किया। उसने एक बड़ा सा पत्थर जंगल के बीच में रख दिया और उस पर बैठ गया। लोमड़ी ने जंगल के सारे जानवरों को इकट्ठा किया और बोली, देखो ये भेड़िया अब हमारा राजा है, इसे सलाम करो। सारे जानवर हैरान रह गए, लेकिन लोमड़ी की चालाकी के आगे उन्होंने भेड़िए को सलाम किया। भेड़िया बहुत खुश हुआ। उसे लगा कि अब उसे कुछ करने की जरूरत नहीं, बस आराम से बैठे रहो और सब कुछ मिल जाएगा। कुछ दिन बीत गए। भेड़िया पत्थर पर बैठा बैठा आलसी हो गया। एक दिन जंगल में एक शेर आ गया। शेर ने देखा कि भेड़िया पत्थर पर बैठा है और सारे जानवर उसे सलाम कर रहे हैं। शेर गरजते हुए, ये क्या मजाक है? ये मूर्ख भेड़िया राजा कैसे बन गया? शेर ने भेड़िए को डरा दिया। भेड़िया डर के मारे पत्थर से नीचे कूद गया और भागने लगा। लोमड़ी ने यह सब देखा और मन ही मन हंसी। लोमड़ी मन ही मन, इस मूर्ख भेड़िए को सबक मिल गया, अब ये कभी आलसी नहीं बनेगा। भेड़िया भागते भागते थक गया और एक पेड़ के नीचे बैठ गया। उसे एहसास हुआ कि उसकी मूर्खता और आलस के कारण उसे शेर के सामने शर्मिंदा होना पड़ा। उसने ठान लिया कि अब वह कभी आलसी नहीं बनेगा और खुद पर मेहनत करेगा। भेड़िया खुद से बोलते हुए, मैंने गलती की, अब से मैं मेहनत करूंगा और अपनी ताकत का सही इस्तेमाल करूंगा। भेड़िया ने अपनी गलती सुधार ली और जंगल में सबके साथ मिलकर रहने लगा। लोमड़ी ने भी उसे फिर कभी बेवकूफ नहीं बनाया और इस तरह जंगल में फिर से खुशहाली छा गई। सभी जानवर मिलजुल कर रहने लगे और भेड़िया ने अपनी गलती से सीख लेकर खुद को बदल लिया।